सुस्वागतम भाई। आज हम आपको बताएंगे 300 वाली सर्विस और 500 वाली सर्विस में क्या अंतर है। पूरा वीडियो आप देख लेना, आपको पता चल जाएगा। जब आप 300 वाली सर्विस कराते हैं तो क्या होता है, जो और 500 वाली सर्विस करवाते हैं तो उसमें मैकेनिक क्या क्या आप मैकेनिक को बोल के अपनी मर्जी से सर्विस करा सकते हैं। उसका क्या आउटडोर क्या सब कुछ खुलवा के करवा सकते हैं। इस वीडियो में आपको लास्ट में पता चलेगा आप क्या क्या एसी का खुलवा के सर्विस कर सकते हैं। हम आपको बताएंगे इसमें सर्विस में क्या क्या खुलता है। इस सारी वीडियो में एंड तक आपको सब कुछ पता चल जाएगा, सर्विस कैसे करानी है और सर्विस कराने के क्या फ़ायदे हैं। पूरा ब्लॉग देखना भाई और लाइक सब्सक्राइब कर देना। ये इस चैनल पे आपको इन्वर्टर एसी से लेके सब हर एक एसी के बारे में, रेफ्रिजरेटर सब के बारे में आपको इसमें नॉलेज मिलेगी। सब्सक्राइब कर देना भाई और लाइक शेयर सभी को कर देना। भाई जी जिसको वीडियो अच्छी लगी तो भाई कमेंट में नाइस ज़रूर लिख देना। ये देखो भाई कितना गंद पड़ रखा है। सर्विस ना कराने से आपके एक नहीं हज़ारों नुकसान होते हैं और सर्विस कराने से आपसे बहुत से एक सर्विस और 100 मुसीबतों का हल ख़त्म हो जाता है भाई आपसे। भाई ये जो जैक होता है ना, सर्विस कराते समय बाद में मैकेनिक क्या करते हैं, इसको बाहर छोड़ जाते हैं। ये आपने ध्यान रखना है, इस जो जैक होता है ना, इसका जैक को अंदर करवाना है। जो आप बाहर छोड़ देंगे ना तो आपकी डिस्प्ले आधी आएगी आधी नहीं आएगी। ये आप सर्विस कराते समय सबसे ज़्यादा आपको ध्यान रखना है इसका। ये जो जैक होता है ना, इसको अंदर करवाएं। बाहर छोड़ेंगे ना इस जैक को, इस ढक्कन के, तो वो आपके जो डिस्प्ले है ना वो ख़राब हो जाएगी। जे अगर आपको जानना है ये डिस्प्ले आप कैसे सही करनी है, आधी आ रही आधी नहीं आ रही, तो भाई सब्सक्राइब कर देना और मुझे कमेंट कर देना। मैं आपको बता दूंगा, आपकी डिस्प्ले पूरी आने लगेगी, आप ही सही कर सकेंगे।
नेक्स्ट वीडियो भाई इससे भी ज़बरदस्त आपको बताऊंगा कोयल कैसे साफ़ करी जाती है। सब्सक्राइब कर लेना भाई सभी। ये अपने उस फ्रेंड को वीडियो भी भाई शेयर कर देना जो 300 वाली सर्विस कराता है, आउटडोर सही से साफ़ नहीं करवाता। और जो कहीं तो भाई शहरों में तो भाई आउटडोर सर्विस ही नहीं करते, इंडोर सर्विस करके चले जाते हैं। उस भाई को ये वीडियो शेयर कर दो। भाई सब्सक्राइब भी कर देना। काम भी दिन भर करते हैं और फिर वीडियो भी एडिट करते हैं, बनाते हैं, बहुत मेहनत लगती है भाई। एक सब्सक्राइब से हमारा मन खुश हो जाएगा, हमारी मेहनत कामयाब हो जाएगी। सब्सक्राइब भाई ज़रूर कर देना।